First, Class First, Marigold, Chapter 2, Three Little Pigs. Today we will read and write sound of animals. First of all, you have to write lesson 2, Three Little Pigs, heading, and write date here. 12, 10, साउंड ऑफ एनिमल्स. एनिमल की साउंड कैसी होती है? DOG, डॉग. डॉग कैसे करता है? डॉग की साउंड कैसे है? बॉ बॉ. कैट, म्यू म्यू. गॉट, गॉट क्या होता है? बकरी. गॉट गिव्स अस मिल्क. गॉट कैसी साउंड करती है? ब्लीट. ब्लीट. ब्लीट की स्पेलिंग BLEAT. ब्लीट, ब्लीट, BLEAT. ब्लीट. लायन, लायन, LION. लायन लिव्स इन द जंगल. लायन कैसे करते? लायन इज अ वाइल्ड एनिमल. गॉट इज द पेट एनिमल. कैट इज द पेट एनिमल. डॉग इज द पेट एनिमल. लायन, लायन कैसे करता है? रोअर. ROAR, रोअर, रोअर. ROAR, रोअर. चाइल्ड, बच्चा, बेबी. CHILD, चाइल्ड कैसे करता है? हेलो. HELLO, हेलो, हेलो. HELLO. You have to write in your notebook and learn it. Okay.